पहले तो ये समझ लें कि मुसलमानों का नया साल मुहर्रम से शुरू होता है। जश्न तो वो लोग मनाते हैं जिन्होंने कोई बहुत बड़ा कारनामा सर अंजाम दे लिया हो। हमारे तो जिम्मे ये था कि हम हिसाब करते कि ये साल गुजरा है, कितनी नमाजें मेरी रह गई। हमें तो इस बात पे रोना था कि ये साल भी मेरी जिंदगी से माइनस हो गया और अभी तक मैं अपने आप को तब्दील ही नहीं कर सका। तो ये तो मकाम इस्तिग़फ़ार है, तो मकाम तौबा है।